Hello students, in this video we will learn mathematics ICSE board of class 4th, and in that we will learn chapter 3. The name of the chapter is addition, and in that we will see exercise 3.2, and it is the part 4 of this video of chapter 3. Okay, so let's start. So in exercise 3.2, what we are going to solve, the questions are given that are based on work out the following word problems. Before this, what we have done? We have done simple addition, means we have given 4 plus 3 of large numbers and we have simply added 4 plus 3 counting on the fingers and we have written 7. Only this much is the answer. So now we will work out with the word problem. Word problem means you have to write word language also, and the question will be given in word form, not in the digits form. Here this is simply digits, but there will be some words. So let's start. So here first question is given, question number 1 of exercise 3.2. Ashok purchased a fridge and an air conditioner costing 27,483 rupees and 39,432 rupees respectively. How much money has he to pay in all? So first of all, you need to understand the question, that what is the question saying. If you don't know the meaning of a single word, so do one thing, underline the hard word. For example, your purchase is hard word if you don't know the meaning. Then if you don't know the meaning of fridge, then also mark it. If you don't know the meaning of air conditioner, then also mark it. Costing means also, if you don't know, then mark it, because you should know the meaning. And respectively also, and money you know already, and pay also you know. Okay, so what is the meaning of purchase? Purchase meaning is to buy, means if you are going to buy something, that means it is also known as purchase. Air conditioner means, you have seen in many home there is cooler, but more than cooler, which one is cooling? AC you have listened in short. So that AC full form is air conditioner. Understood? So what Ashok has buy from the market, he has buy a fridge and air conditioner. The cost of fridge is, means fridge he buy in how much rupees? 27,000 rupees. And air conditioner he buy in how many rupees? He buy air conditioner in 39,000 rupees. Okay, so what we have to do, it is asking this, it is saying respectively. Respectively means whatever is written first one, the cost of this first name is written in the beginning and the cost of the second one is written in the second. That is the meaning of respectively. Pehle jo word likha gaya hai, uski cost pehle likhi rahegi, aur jo second time jo word likha gaya hai, uski cost second likhi rahegi. अगर लास्ट में सेंटेंस में ये वर्ड है रिस्पेक्टिवली, तो अंडरस्टूड, डोंट कंफ्यूज कि यहाँ पे फ्रिज की कॉस्ट नहीं दी है और यहाँ पे एयर कंडीशनर की कॉस्ट नहीं दी है, ऐसा कंफ्यूज नहीं होना. तो यहाँ पे फ्रिज पहले लिखा है, तो जो पहली वाली कॉस्ट है वो जो है आपकी फ्रिज की दी है, और जो सेकेंड में एयर कंडीशनर है तो सेकेंड वाली कॉस्ट जो है 39,000 वो जो है एसी की है. नाउ कॉस्टिंग मीन्स द मनी यू आर पेइंग टू बाय द थिंग, द मनी यू आर पेइंग टू बाय द थिंग, दैट इज द cost. Money paying to buy the thing. Okay, so I hope you understood the meaning of all this word. Now what is the meaning of respectively? Means the respected word one by one. And the pay means the money you are giving to the shopkeeper, that is pay. Money giving to the shopkeeper, so now I hope you understood all the words, all the hard word of this. And now what we have to do, we have to understand the meaning of question. Ashok went to the market, Ashok bazaar gaya, and what he did,
ही परचेज फ्रिज, उसने फ्रिज खरीदा। फ्रिज की कॉस्ट कितनी थी? 27,483। एंड ही ऑल्सो बाय एन एयर कंडीशनर, उसने एक एयर कंडीशनर भी खरीदा जिसकी कॉस्ट है 39,432 रिस्पेक्टिवली सेटन। नाउ हाउ मच मनी ही हैज टू पे इन ऑल? नाउ यू टेल हाउ मच मनी मीन्स टोटल हाउ मच मनी ही विल गिव। सो वॉट वी नीड टू डू, वी विल डू द एडिशन। सो रिमेंबर वेन एवर द वर्ड क्वेश्चन वर्ड प्रॉब्लम इज गिवन टू यू, यू विल सॉल्व द वर्ड प्रॉब्लम इन वर्ड्स ओनली, नॉट सिंपली एडिंग एंड राइटिंग द आंसर। अगर आप सिंपली एड कर देंगे और आंसर लिख देंगे दैट विल नॉट बी टोटली करेक्ट। मीन्स एज यू मूव टू द हायर क्लासेस देयर विल बी स्टेप मार्किंग विच इज डिपेंडिंग ऑन द स्टेप्स यू आर राइटिंग इन मैथ्स। सो दिस विल बी स्टेप इफ यू सॉल्व इन वर्ड्स द वर्ड प्रॉब्लम, सो दिस विल काउंट एज अ पॉइंट। इफ यू आर सिंपली एडिंग सो यू विल नॉट गेट सफिशियंट पॉइंट। Okay, so let's start how we will do. So we will, this is just a rough work, no need to note down this. If you wish to note, so you can note, because it is for your convenience as you are in lower class, so you should know the meaning of everything. Now here is the solution. So we will write solution and we will write how much is the cost of fridge. First we will write cost of fridge. And how much is the cost of air conditioner? So second line we will write cost of air दिस सेंटेंस यू विल कम टू नो फ्रॉम द क्वेश्चन। ये सेंटेंस आपको क्वेश्चन से ही मिलेंगे। क्वेश्चन में जिस जिस चीज की प्राइस दी है या जो जो चीज दी हुई है क्वेश्चन में, उसी सेंटेंस उसी वर्ड से आपको जो है ये वर्ड्स ये जो लाइन्स है ये निकालनी है। तो आपको क्या दिया क्वेश्चन में? कॉस्ट ऑफ फ्रिज दी है एंड आपको कॉस्ट ऑफ एयर कंडीशनर दिया। सो यू विल राइट हियर कॉस्ट ऑफ फ्रिज एंड कॉस्ट ऑफ एयर कंडीशनर एंड इन फ्रंट ऑफ दैट वॉट आई विल डू, आई विल मेक द बॉक्सेस सो दैट इट विल बी easy for me to write. Here I will write rupees in the beginning. And I will draw the box here. So here I have got the box. So here I will write how much rupees. So here fridge cost is 27,483. I will write the numbers from the back side. I will write the number from the back side so that there will not be any confusion. First I will write 3, then I will write 8, then I will write 4, then I will write 7, then I will write 2, and the cost of air conditioner again I will write from the back side 2, 3, 4, 9, 3. And what we have to do? We have to do addition. So we will put here addition sign. Okay. Now I will draw the line. Okay. Now we have to do addition. You have to count 3 and then you have to count 2. Okay. So count 3 on your finger. So here I am counting 3. This is just rough work, no need to do anything like this. You can do this work at the back side of copy or you can count the numbers on your finger. Don't write this. So
three. I am counting three here. 1, 2, 3. And stop. And then I have to count 2. 1, 2. Now count back. Total, how much it will be? 1, 2, 3, 4, 5. So my answer is 5 here. Now I have to count 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stop. Then I have to count 3. 1, 2, 3. Then stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So I got 11, but आउट ऑफ दिस 11 आई विल राइट द लास्ट नंबर यार. पीछे वाला नंबर हम नीचे लिखेंगे और ये जो 1 है दिस विल गो एज अ कैरी एट द टॉप एंड वी विल पुट द नंबर इन सर्कल. और एडिशन आपको पहले वाली जो है एक्सरसाइज में सिखाया जा चुका है हाउ टू डू द एडिशन. हियर आई एम मोर एम्फेसाइज इज ऑन दैट हाउ टू सॉल्व द वर्ड प्रॉब्लम. एडिशन अगर आपको देखना है कैसे करते हैं सो द लिंक ऑफ द पार्ट 1 एंड पार्ट 2 एंड पार्ट 3 ऑफ दिस वीडियो इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके इस वीडियो के इस चैप्टर के पार्ट 1 पार्ट 2 एंड पार्ट 3 देख सकते हैं कि उसमें एडिशन क्वेश्चन कैरी वाले एडिशन विदाउट कैरी एडिशन कैसे करना है. अगर आपको एडिशन करना नहीं आ रहा है तो आप पहले पार्ट 1 2 3 देखिए उसके बाद आप ये एडिशन आसानी से कर पाएंगे. ठीक है चलिए आगे चलते हैं. फिर इसके बाद जो है हम जो है अब यहाँ पे 1 then 4 then 4 आई हैव टू एड. Then I will count on the finger 1 and then I will count 4, 1, 2, 3, 4, then stop, then I will count again 4, 1, 2, 3, 4, then count back 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, so total is 9 here, I will write here 9, then I have to count 7 and then 9, so count 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, then stop, then 9 I have to count. Here is not much space, so let me clear some space. See, here I have cleared the space. Now, what I have to do? 7. So I will count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, then stop, then I will count 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then count back 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. How much it is coming? It is coming 16. Two digit number, but we cannot write in one box. So what we will do? We will write the last number here and the first number we will write at the top. Now you have to add 1, then 2, then 3. Then count 1, I have count 1, then 2, then 1, 2, then I have to count 3. 1, 2, 3. Now count total 1, 2, 3, 4, 5, 6. So total how much it is? 6. Oh sorry, here I will write 6. So this is your answer. That means total how much money he will pay? Here we will write total money. Total money. Okay. Here also we will draw the line so that it can be understood that it is after this question. So आपने देखा होगा जब आप shopkeeper के पास जाते हैं तो वो shopkeeper आपको जो भी आप सामान खरीदते हैं shopkeeper से वो आपको last में एक list देता है. वो list कुछ ऐसी ही लिखी रहती है. फर्स्ट वाली चीज का ऊपर प्राइस लिखा रहता है, देन सेकंड चीज का प्राइस लिखा रहता है, देन इन लास्ट यू आर गेटिंग टू कम टू नो दैट हाउ मच इज द टोटल, हाउ मच यू हैव टू पे. सो सिमिलरली हियर आल्सो आपको मार्क करना है कि किस चीज का प्राइस दिया है और हमने क्या क्या चीजें खरीदी हैं, वो सारी आपको लिखने. फ्रिज खरीदा, एयर कंडीशनर खरीदा, और लास्ट में आपको कितना मनी देना है, टोटल मनी हम लिखेंगे. आप देखना कोई से भी अगर आपके पास बिल पड़े होंगे, जैसे मॉल में कुछ सामान खरीदने गए, इवन देन इफ यू आर गोइंग टू होटल टू ईट समथिंग, सो यू लुक एट द बिल. आप उस बिल को देखना, उस बिल में देखना जितनी भी चीजें लिखी होंगी, लास्ट में टोटल लिखा रहता है, तो आप उसमें कैलकुलेट करके वहां पे भी एडिशन करके देख सकते हैं. ठीक है, लास्ट में टोटल मनी हो गया. अब चूंकि ये वर्ड प्रॉब्लम है सो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू राइट आवर आंसर इन वर्ड आल्सो. सो वी विल राइट आवर आंसर इन वर्ड. सो लेट अस सी हाउ यू हैव टू राइट द आंसर इन वर्ड. फर्स्ट लेट मी क्लियर सम स्पेस अगेन. हियर दिस
10 and this 16 is extra, no need to keep it. Okay. Okay, then we will write our answer. How we will write the answer? Whatever is the question, from that only your answer will come. Here, what is the question? How much money? So, jitna money pucha wo hamara nikal gaya. So, we will replace this word how much. We come to know how much money? We come to know that this much money. So, we will write answer. How we will write? 6, 6, 9, 1, 5. We have written the money. 1, 10, 100, then put comma. This much rupees. Put the rupees sign here. So rupees 66,915. He has to pay in on and full stop. So this is your word answer. Now your answer is complete. Here the question stops. Or in place of he, who was he? Who was he? In the beginning, the name is written Ashok. So in place of he, you can also write Ashok. Both answer will be correct. Like this, if you are writing 915 rupees Ashok has to pay in all. I hope you understood that how to solve the word problem. आप अपनी कॉपी में एकदम नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग में इस क्वेश्चन को नोट डाउन करेंगे. ओके ओके, लेट अस मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगर आपको ये समझ में आ गया है तभी आप जो है नेक्स्ट क्वेश्चन कर पाएंगे. और आप इसका स्क्रीन, आपको लिखना है तो आप इसका स्क्रीन शॉट लेके रख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके, या फिर इसको नोट डाउन कर सकते हैं. ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं. सो हियर इज द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू. मैं तो फर्स्ट आई विल सजेस्ट यू दैट यू शुड पॉज द वीडियो एंड देन ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चन बाय योरसेल्फ. क्वेश्चन आपके लिए लिखा हुआ है स्क्रीन पे, आप इसको वीडियो को पॉज कीजिए और पहले आप खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करके देखिए एंड देन रिमूव द पॉज बटन एंड देन सी द वीडियो. ओके, सो दोज हु वांट टू सॉल्व दे कैन पॉज द वीडियो एंड सॉल्व बाय देमसेल्फ. So first of all, let us come to know the meanings of hard word. Here we have already seen some meanings of hard word. What is the meaning of purchase? Purchase means to buy. Already हमने last video में देख लिया purchase का मतलब क्या होता है. Purchase का मतलब होता है to buy something from the shop. What he is buying? He is buying a plot. Plot means the area or the land, a piece of land on which you are making the house. So plot means a piece of land. Plot means a piece of land. Plot of land or piece of land. Okay, land means zameen. ठीक है, so plot खरीदा मतलब जमीन खरीदी. How much rupees? Count 1, 10, 100, then put comma, then 1,000, 10,000, then put comma. So it is lakh, 3,24,567. So in this much cost, Amrit buys a plot. And spent मतलब अपना पैसा जो है हम कहीं पे लगाते हैं, कहीं पे किसी चीज के लिए लगाते हैं, तो फिर उसको जो है spent करना बोलते हैं. ठीक है, so here he spent 23,457 rupees for leveling it and this much for building a house on it. पहले उसने क्या किया, leveling means होता है बराबर करना. Leveling means to make it balance or to bring it into level, to make it into level. Okay, in place of level you can also use the word flat, to make it into flat. Okay, so अगर आप कोई लैंड खरीदते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे समझ लीजिए कोई एरिया है, दिस इज अ बिग एरिया. And here you are going with your father and your father is
selected this much area, that this much area is good, this much area we will buy, this much plot we will buy. So your father purchased this much plot. अब इस plot को हम थोड़ा बड़ा करके देखते हैं. तो आपके पापा ने जो plot खरीदा, वो plot जो है हम उसकी बड़ी इमेज देख रहे हैं, वो प्लॉट जो है आपको ऐसा मिल गया. अब इसमें क्या है, इसमें कहीं पे ऐसा उठा हुआ है, कहीं पे बहुत गड्ढा है, ठीक है, और कहीं पे जो है एकदम दलदल बना हुआ है, और कहीं पे जो है फिर से ये पूरी ज़मीन जो है बराबर नहीं है, कहीं पे ऐसा उठा, कहीं पे डाउन, कहीं पे उठा, कहीं डाउन. सो फ्लैट जो है उसको घर में कन्वर्ट करने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा, पहले इस फ्लैट को आप कन्वर्ट करोगे, ये पूरा पहाड़ को तोड़ के क्या करोगे, ये जो पहाड़ उठा हुआ पहाड़ है इसको आप क्या करोगे, पहले इस पहाड़ को तोड़ के पूरा जो है बराबर कर दोगे, सो दैट इट कैन बी कम इन टू लेवल. इसे बोलते हैं लेवल, लेवलिंग करवाना. ये जो ऊंची नीची ज़मीन है इसको बराबर ला देना, इसको बोलते हैं लेवलिंग कराना, ठीक है. तो पहले क्या करेंगे, पापा ने आपके प्लॉट खरीदा, फिर उसकी लेवलिंग कराएंगे. तो इस प्लॉट को खरीदने के लिए कुछ अमाउंट दिया, फिर इसकी लेवलिंग कराने के लिए कुछ अमाउंट दिया. अब जब लेवलिंग हो जाएगी तो फिर क्या होगा, इसके बाद जो है अब लेवल हो गया, बराबर हो गई नीचे की ज़मीन, देन हियर वी कैन कंस्ट्रक्ट अ हाउस सो दैट यू कैन लिव. Yes, like this. So here the work is completed. So here, when your father purchased this land, how much it cost? It cost 33,245,67. 3,245,67 and here put comma means 3,24,567. This much cost your father has paid to buy this land. Then after this, to make it level, उसको level में लाने के लिए again your father has to pay some money. उसको level में लाने के लिए आपके father ने how much money he has paid? 23,457. 23,457. And again to make the house, again your father has paid some money. So how much? Like this. Again we have to put comma. 1, 10, 100, 1,000, 10,000. So 5,32,000 to make the house. 5,32,812. This is just an example. Not I am saying in reality and not about this question exactly. Suppose this happens. Okay. I hope you understood what the question is going to say. Now the question is asking, यहाँ तक question आपको समझा रही है मैंने. Now how much money did he spend in all? He means this person, Amrit. How much money Amrit spent in all? पहले उसने एक plot खरीदा, it was of 3,24,567 rupees. फिर उसने उस plot को बराबर करवाया, leveling करवाई, it was cost 23,000 rupees उसके लग गए उसमें, एंड देन ही मेक द हाउस ऑन दैट लैंड. हाउ मच मनी ही स्पेंड टू मेक द हाउस? ही मेक द हाउस इन 5,00,000 rupees, 32,812. आई होप अभी तक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा. नाउ दिस इज ऑल जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, दिस इज लाइक रफ वर्क. आई विल रफ दिस ऑल एंड हियर आई विल सॉल्व द क्वेश्चन. इफ यू वॉन्ट टू मेक लाइक दिस पिक्चर इन योर कॉपी बेटर, पॉज द वीडियो, मेक द पिक्चर लाइक दिस सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड, ठीक है. सो हियर यू कैन टेक द स्क्रीन शॉट, पॉज द वीडियो एंड टेक द स्क्रीन शॉट एंड देन आई विल रब दिस. और जो इसके बाद जो आप लिखेंगे वो इसके नीचे लाइन खींच के अपनी कॉपी में लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है. बिकॉज आई हैव टू शो द क्वेश्चन ऑल्सो एंड हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन ऑल्सो, आई विल सॉल्व हियर ओनली. ओके, चलिए. तो आई होप आपने स्क्रीन शॉट ले लिया होगा. नाउ आई विल रब दिस ऑल. Okay, I have rubbed the question, whatever extra things was written. Now I will write here solution. आप अपनी कॉपी में चाहे तो वो सब चीजें लिखे भी रहने दे सकते हैं, क्योंकि आपको कॉपी वापस खोल के एग्जाम के टाइम में आपको कॉपी वापस खोल के देखने और आपको क्वेश्चन समझना है. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको क्वेश्चन को रटना पड़ रहा है, ठीक है. चलिए नेक्स्ट अब देख लेते हैं. अब हमें क्या करना है, अमृत ने क्या क्या चीजें खरीदी. एक तो उसने खरीदा प्लॉट ऑफ लैंड. सेकेंड ही स्पेंट फॉर लेवलिंग. उसने किस में मनी स्पेंड किया? स्पेंट फॉर लेवलिंग. हाउ मच मनी? दिस मच मनी. एंड थर्ड थिंग व्हाट ही डिड? बिल्डिंग अ हाउस ऑन इट.
तो ये तीनों चीज़ें हमें क्वेश्चन से मिल गई, हमें क्वेश्चन से ही जो है चीज़ें ढूंढने की हमें कौन कौन से सेंटेंस लिखना है। सो यर थ्री मनीज आर गिवन, सो वी हैव टू राइट थ्री सेंटेंस। आई गॉट द सेंटेंस, प्लॉट ऑफ लैंड लिखेंगे हम, दूसरा लिखेंगे स्पेंट फॉर लेवलिंग, और तीसरा लिखेंगे बिल्डिंग अ हाउस। सो लेट अस राइट, हियर आई विल राइट। यू राइट इन नाइस हैंड राइटिंग फ्रॉम द क्वेश्चन। मे बी माई हैंड राइटिंग इज नॉट कमिंग गुड एज आई एम राइटिंग ऑन कंप्यूटर। कॉस्ट ऑफ प्लॉट ऑफ लैंड एंड देन आई विल राइट स्पेंड फॉर लेवलिंग। मनी spent for leveling and then I will write for building a house. Okay, and then again we will draw the columns and then we will write, and at the last what we will do, we will do the total. At last we will do the total. So here I have drawn the column. Now I will solve the question. I will write the digits from the last. Always remember, आप जब भी number लिखेंगे add करने के लिए तो write the number from the back side. So here I will start writing from the back side. 7, 6, 5, 4, 2, 3. 7, 6, 5, 4, 2, 3. ठीक है, अब next number लिखेंगे. How much spend money for labeling? 7, 5, 4, 3, 2. 7, 5, 4, 3, 2. Then this much. How much he spent for building the house? 218,235. 218,385. आप इसको लिखने के बाद एक बार मैच भी कर लेंगे इन नंबर से कि आपने सही लिखा है कि नहीं. ठीक है, 3, 2, 4, 5, 6, 7. 3, 2, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 7. 2, 3, 4, 5, 7. And then 5, 3, 2, 8, 1, 2. 5, 3, 2, 8, 1, 2. ठीक है, ओके. एंड नाउ वी विल ड्रॉ द लाइन. नाउ वी विल डू द एडिशन. और एडिशन करना आपको बताया गया है. आइदर यू डू इट ऑन हैंड और यू डू इट बाय ड्रॉइंग द लाइन्स. हियर आई एम यूजिंग रफ स्पेस. हियर लीव स्पेस फॉर राइटिंग द आंसर. ठीक है, आप रफ काम यहाँ पे नहीं करेंगे. रफ वर्क यू डू एज द साइड ऑफ द पेज. इफ देयर इज अ स्पेस डू इन साइड और डू एट द बैक साइड ऑफ योर कॉपी. सो हियर आफ्टर आई एम डूइंग विथ लाइक पेंसिल सो दैट आफ्टर फिनिशिंग इट आई विल रब इट. सो हियर आई विल काउंट 7. So I am counting here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You can also count on your finger. As you are in higher class, you have the habit to count on fingers. Now here there is no space to show the hand. That's why I am doing like this. Now again you have to count 7. Addition आप लोग को खुद से करना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then 2. 1, 2. Then count in total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Here it is coming 16. Out of this 16, we will write 6 here and put 1 as a carry. And then we will count 1 and then 6 and 5. Okay, count 1, 1. Then we have to count 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then stop. Then we have to count 5. Then 1, 2, 3, 4, 5. Then stop. Then again I have to count 1.
Now count back 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So out of this 13, I will add 3 here and put 1 as a carry. Now again add 1, then I will add 5. 1, 2, 3, 4, 5, then stop, then I will add 4. 1, 2, 3, 4, then stop, then I will add 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then count back 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So out of 18, we will write 8 here and put 1 as a carry. Then count 4 plus 1, 5. 5 plus 3, you will count 8. 8 plus 2, 10. So here I will put 0. एंड हियर आई विल पुट 1. आप जो है वीडियो को स्टॉप करके एडिशन खुद से करेंगे और लास्ट में आंसर देखेंगे, ठीक है. सो स्टॉप द वीडियो एंड दिस दिस थिंग यू विल सॉल्व. एंड हियर डोंट फॉरगेट टू पुट द प्लस साइन, ओके. एंड हियर ऑल्सो यू विल राइट द रुपीज. एट द बिगनिंग यू हैव टू राइट द रुपीज. ओके, सो स्टॉप द वीडियो एंड I'll do the addition by yourself. Then 1 plus 2, 3. 3 plus 2, 5. 5 plus 3, 8. I am doing in short because addition मैंने आपको पहले ही बता दिया है. So 3 and 5 again you will count and write. It will come 8. Now I will clear this space to write the answer in word. Like rubber, I am rubbing this space. Okay, again I will use the pencil or pen to write the answer. How I will write the answer? Last question decides that how we will write the answer. What we will do? We will leave this because we come to know that how much money he will pay. We come to know how much money he will pay. How much money he will pay? Count 1, 10, 100. Put comma, then 1000, 10,000, then put comma, and then this is lakh. So 8,80,836 rupees he will spend in all. Okay, और आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा, अगर आपने इंग्लिश ग्रामर पढ़ना शुरू किया है तो पास्ट सेंटेंस जो है उसमें डिड लग जाता है, ठीक है. जब भी हम नॉट या फिर क्वेश्चन वाला वर्ड में कन्वर्ट करते हैं और जब हम पास्ट सेंटेंस को अगेन कन्वर्ट करेंगे सिंपल अफर्मेटिव सेंटेंस में, तो ये जो है स्पेंट की जगह स्पेंट हो जाएगा. सो टेक केयर ऑफ द ग्रामर ऑल्सो व्हाइल राइटिंग द आंसर. सो हु इज ही? ही इज अमृत. रुपीज 1,80,836 AM RIT Amrit spent in all. So this is your answer. Now this is question number 3. This is question number 3. First you stop the video and try to solve this question by yourself, and then if you can't solve then only switch on the video and see the solution. पहले आपको खुद से solve करके देखना है. So here see if there is any hard word, then mark it. In an election the three candidates secured this, this and this votes respectively. If this much votes were invalid, how many votes were polled? Okay, if this much votes were invalid, then how many votes were polled? Now again in this, if you are get, if there is any difficult word for you, then you can mark. So here I am telling you some difficult word. In an election, election means like your mother and father are going for voting. Vote डाल के हम जो है अपना select करते हैं CM, PM और सरपंच. Like this we are deciding like by giving vote. So elections is tell is that only in which the elder one, those who are having the age above 18 are going to vote to select the government. ठीक है, तो election उसे बोलते हैं. Now three candidates,
three, you know already, candidates means the person who are standing for the competition. They are known as candidates. किसी भी competition में हूँ जितने भी लोग खड़े होते हैं उनको candidate बोलते हैं. Suppose आप जो है cricket खेल रहे हैं, उस cricket में दो teams रहती हैं आपके opposite में, और like you are playing something other thing, so in that all the other person are known as candidates. जैसे आप कोई से स्पोर्ट्स ही ले लीजिए, बिकॉज इन स्पोर्ट्स इट विल बी गुड लैंग्वेज. पर यहाँ इलेक्शन की बात हो रही है तो इलेक्शन में ही समझ लेते हैं कैंडिडेट. सपोज देयर आर टू मेजर पार्टीज इन आवर कंट्री, दैट इज वन इज दैट लोटस भाजपा बीजेपी, वन पार्टी इज बीजेपी एंड वन पार्टी इज कांग्रेस. वन पार्टी इज बीजेपी एंड वन पार्टी इज कांग्रेस. एंड बीजेपी के जितने भी मेंबर होंगे वो सारे जो हैं उसके मेंबर, बीजेपी में जितने भी लोग हैं वो सारे उसके मेंबर होंगे. और बीजेपी के इतने सारे मेंबर्स में से जो भी एक जो है सीएम के लिए खड़ा होगा, सीएम का इलेक्शन लड़ने के लिए, और यहाँ कांग्रेस में भी बहुत सारे मेंबर होंगे, बहुत सारे लोग जितने भी लोग होंगे वो सारे उसके मेंबर होंगे. और इसमें से भी जो कैंडिडेट जो है खड़ा होगा इलेक्शन में, ठीक है, ये दोनों जो हैं कैंडिडेट कहलाएंगे. ये दोनों पर्सन जो इलेक्शन लड़ने के लिए खड़े हुए हैं, सीएम कौन बनेगा, बीजेपी से सीएम बनने के लिए ये पर्सन है और कांग्रेस से सीएम बनने के लिए ये पर्सन है. सो ये दोनों जो है कैंडिडेट्स हैं, ठीक है. सो इन एन इलेक्शन द थ्री कैंडिडेट्स सिक्योर्ड 1, 2 एंड 3 इतने वोट्स दिए गए हैं कि फर्स्ट पर्सन को इतने वोट मिले, सेकेंड पर्सन को इतने वोट मिले एंड थर्ड पर्सन को इतने वोट मिले रिस्पेक्टिवली लगा दिया. मतलब यही है कि फर्स्ट कैंडिडेट को इतने वोट मिले हैं, दिस इज वोट गेन बाय फर्स्ट मेंबर एंड दिस वोट्स आर गेन बाय सेकेंड मेंबर एंड दिस वोट इज गेन बाय थर्ड कैंडिडेट. वी विल नॉट यूज द वर्ड मेंबर, वी विल यूज द वर्ड कैंडिडेट, ठीक है. इतने वोट मिले हैं तीनों को. नाउ रिस्पेक्टिवली इज रिटर्न. नाउ इफ दिस मच वोट्स आर इनवैलिड, हाउ मेनी वोट्स वर कोल्ड. अब जितने भी टोटल वोट थे उसमें कुछ वोट जो है इनवैलिड भी हो जाते हैं, ठीक है. तो कुछ लोग जो है बटन ठीक से नहीं दबाते हैं, या फिर कुछ लोग बटन ठीक से दबाते हैं लेकिन वोट जो है काउंट नहीं हो पाता, तो ऐसे जो है कुछ कुछ वोट इनवैलिड भी हो जाते हैं, ठीक है. तो इतने वोट इनवैलिड हो गए, क्या हो गए, इनवैलिड मतलब उनकी काउंटिंग नहीं हो पाई लेकिन वो वोट डले थे, ठीक है. तो टोटल वोट्स कितने होंगे, इसने पूछा है, हाउ मेनी वोट्स वर पोल्ड. टोटल कितने वोट जो है डाले गए, पोल्ड मीन्स वोट डालना, ठीक है. नाउ व्हाट वी विल डू, सो ये सपोज देयर आर थ्री पार्टीज ए बी एंड सी, और यू कैन से दिस इज फर्स्ट पार्टी, दिस इज सेकेंड पार्टी एंड दिस इज थर्ड पार्टी. हाउ मच वोट फर्स्ट पार्टी गॉट, फर्स्ट पार्टी गॉट 23,457 वोट जो है फर्स्ट पार्टी को मिले. सेकेंड पार्टी को 45,678 मिले, 45,678 मिले एंड थर्ड पार्टी को 1,23,456 मिले, 1,23,456 वोट मिले, ठीक है. तो ये आपको पता चल गया. ये तो इन लोगों को जो वोट मिले वो हैं, और कुछ वोट जो लोग डालने आए थे लेकिन वो वोट काउंटिंग नहीं हो पाई, वो सारे वोट थे इनवैलिड वोट, वो सारे वोट इनवैलिड थे. सही तरीके से उन्होंने वोट नहीं दिया तो उनके वोट जो है इनवैलिड काउंट हो गए. तो इनवैलिड वोट्स कितने हुए, 3,267 इतने वोट्स इनवैलिड हो गए, ठीक है. ये जो है आपको लैंग्वेज में लिखना है, हाउ यू विल राइट द इन लैंग्वेज, या फॉर योर, दिस इज फॉर योर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है. सो ये सब लाइक रफ वर्क एंड हियर आई विल स्टार्ट द सॉल्यूशन. एज हियर आई एम गेटिंग लेस स्पेस, सो आई विल यूज न्यू पेज. सो आई विल राइट हियर सॉल्यूशन. How I will solve, first party, first vote of first candidate, vote of
first candidate? Then votes of second candidate? Then I will write votes of third candidate. Then I will write invalid votes. And then I will write total. Then again I will make the columns. Again I will make the column. So here I have drawn the column, and remember, after drawing the column you have to write the numbers from the back side. So I will write the number from the back side. First candidate ko vote mile 7 5 4 3 2 7 5 4 3 2, then stop, then write the next number 8 7 6 5 4 8 7 6 5 4, then stop, then write here 6 5 4 3 2 1 6 5 4 3 2 1, and then how many invalid votes, that also write. It is 7 6 2 3 7 6 2 3, and then I will put the sign of plus here and then draw the line. Now addition आपको पहले ही करना बता दिया गया है. You do the addition by yourself, count the numbers on the finger and pause the video and then count the numbers and then solve this question by yourself. Okay? Here I will not again I am not again going to count the numbers. I am simply writing the answer. Counting you will do by yourself. Pause the video and do the counting, because counting is already told to you. You have learned in smaller classes. Now you will do the counting and write the answer. Here I am simply counting the numbers and writing the answer. Now here जब आप काउंटिंग करते जाएंगे तो आपको कुछ नंबर्स जो हैं याद होना शुरू हो जाएगा. ठीक है, 7 7 7 14 1 15 15 and 6 21 21 7 28. I will put 8 here and my 2 will go as a carry. 5 2 7 7 7 14 14 5 19 19 6 19 and 6 25 5 I will put here, 2 I will put as a carry. 4 2 6 6 6 12 12 4 16 16 plus 2 18 18, I will put 8 here, I will put 1 as a carry. 1 plus 3 4 4 plus 5 9 9 plus 3 12 12 plus 3 15 5 I will put and 1 as a carry. 1 plus 2 3 3 plus 4 7 7 plus 2 9 and here 1. So you after pausing the video आपको एडिशन खुद से करना है. ऐसा नहीं है मैंने आंसर लिख दिया तो आपने भी आंसर लिख दिया. आप एडिशन खुद से करके देखिएगा और आंसर को मैच करके देखिएगा दैट योर आंसर इज करेक्ट और नॉट. ठीक है, और आपको अपना आंसर वर्ड्स में भी लिखना है. व्हाट इज आस्किंग इन क्वेश्चन, हाउ मेनी वोट्स वर पोल्ड, कितने वोट्स डाले गए थे. सो यू कम टू नो हाउ मेनी वोट्स वर पोल्ड. सो हियर according to ones tens put the comma, ones tens hundred then put comma, thousand ten thousand then put comma. So here 1,95,858 votes were polled. So we will write the answer 1,95,858 votes were polled. Now this is your answer. Now next question, Anoop's annual salary is of 2016 is this much. In 2017 his income exceeded and previous year income by 27
1890 व्हाट वाज हिज टोटल इनकम इन 2 ईयर्स। ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, इस क्वेश्चन को पहले तो आप पॉज करके अपने आप से सॉल्व करके देखिएगा, अगर नहीं होता है देन यू लुक एट द सॉल्यूशन। सो अनूप्स एनुअल सैलरी, एनुअल मीन्स अ होल ईयर, एनुअल मीन्स अ होल ईयर। ठीक है, एनुअल मीन्स टोटल ईयर, जैसे 2017 फ्रॉम 1 जनवरी टू 31 दिसंबर, वो जो है आपका एनुअल होगा, एक एनुअल होगा। सो एनुअल सैलरी, अनूप की एनुअल सैलरी 2016 में कितनी थी, इतनी, एंड 2017 में उसकी इनकम जो है बढ़ गई, एक्सटीडेड मतलब इंक्रीज हो जाना, बढ़ जाना। ठीक है, हाउ मच हिज इनकम इन एक्सटीडेड, उसकी इनकम कितनी बढ़ गई पिछले साल से, उसकी इनकम इतनी बढ़ गई। ठीक है, पिछले साल इतनी थी, उसमें और मनी ऐड हो गई, अब उसकी इनकम जो इतनी और बढ़ गई। सो व्हाट वाज हिज टोटल इनकम इन 2 ईयर्स, उसकी इनकम टोटल 2 ईयर्स में कितनी हुई। तो फर्स्ट लेट मी क्लैरिफाई दिस क्वेश्चन विथ एन एग्जांपल, क्योंकि इसमें वन नंबर इज मिसिंग, जो सेंटेंस में बोल दिया गया है लेकिन इस क्वेश्चन में लिखा नहीं गया है। ठीक है, तो एक एग्जांपल्स के थ्रू इसको मैं बताती हूँ। जैसे अनूप की सैलरी 2016 में कितनी दी गई, अनूप की सैलरी सपोज 1 लाख लिखी हुई है, 1 लाख लिख रहे हैं, दिस इज एन एग्जांपल, इसलिए मैं सिंपल लिख रही हूँ। ठीक है, अनूप की सैलरी 1 लाख थी। नाउ 2017 में अगर उसकी सैलरी नहीं बढ़ती तो 2017 में भी उसकी सैलरी 1 लाख ही रहती, 2017 में भी उसकी सैलरी 1 लाख ही रहती अगर उसकी सैलरी एक्सीड नहीं होती या फिर बढ़ती नहीं। ठीक है, तो फिर अगर टोटल पूछा जाए उस टाइम पे तो टोटल उसकी सैलरी हो जाती 2 लाख। यस, 1 + 1 2 लाख, लेकिन क्या हुआ, 2016 में उसकी सैलरी थी 1 लाख, अब 2017 में जब उसकी सैलरी 1 लाख हुई, 1 लाख होनी थी, तो उसमें जो है सपोज 20,000 सैलरी उसकी बढ़ गई, कितनी उसकी सैलरी बढ़ी है, 20,000 सैलरी बढ़ गई है। सो दिस मच इज मोर एडेड टू हिज सैलरी, जितनी सैलरी उसकी 2016 में थी उतनी तो मिली ही मिली, पर एक्स्ट्रा उसको 20,000 और मिल गया। ठीक है, तो अब हम इन दोनों को पहले टोटल करेंगे, तो अभी उसकी सैलरी कितनी हो जाएगी, 1 लाख प्लस 20,000, व्हेन यू विल ऐड दीज टू नंबर्स यू विल गेट 1,20,000। ठीक है, तो अब जो है हमें दो सैलरीज, कौन सी, 2016 में उसकी सैलरी थी 1 लाख, और जब उसकी सैलरी 20,000 बढ़ गई तो अब उसकी सैलरी 2017 में हो गई 1,20,000। नाउ उसका टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, सो वी विल ऐड दीज टू नंबर्स, टोटल विल बी लाइक दिस, 1 लाख प्लस 1,20,000 लाइक दिस। नाउ वी विल ऐड 1,02,2 एंड दिस इज 2। नाउ दिस इज द आंसर दैट टोटल सैलरी इज 2,20,000। ठीक है, आई होप यू अंडरस्टूड द एग्जाम्पल, आपको एग्जाम्पल समझ में आ गया है तो आप ये क्वेश्चन ईजिली कर पाएंगे। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, क्योंकि इसको मैंने ईजी वर्ड्स में बताया है, और ये जो है क्वेश्चन में थोड़े से नंबर दे दिए गए हैं, थोड़ी सी डिजिट्स लिखी हैं, तो ये क्वेश्चन जो है समझने में कॉम्प्लिकेटेड ना हो इसलिए मैंने यहाँ पे 0 यूज़ किया। ठीक है, नाउ आई विल अगेन राइट द यूज़ द नेक्स्ट पेज बिकॉज दिस पेज इज़ फुल, इफ़ यू विश टू राइट दिस इन अ कॉपी यू कैन राइट हियर एग्जाम्पल, यू कैन राइट हियर एग्जाम्पल एंड देन सॉल्व द क्वेश्चन हियर। अगर आप लिखना चाहते हैं तभी लिखिए अपने समझने के लिए, अगर नहीं लिखना चाहते हैं देन डोंट राइट इन योर कॉपी एंड डोंट वेस्ट द पेज। अगेन वी विल राइट, नाउ आई विल डू द सॉल्यूशन, वी विल राइट हियर सॉल्यूशन। अनूप्स एनुअल सैलरी ऑफ 2016, अनूप्स एनुअल इन 2016
And then second sentence I will write, Anoop's annual salary in 2017. ठीक है, तो अनूप की सैलरी 2016 में कितनी है लिख लेंगे रुपीज. यू विल मेक कॉलम एंड राइट द नंबर्स 1, 6, 1, 6, 7, 8, 9, 2 एंड देन दिस ऑल्सो आई विल राइट सैलरी इन 2007. देखो 2016 में उसकी सैलरी इतनी है तो 2017 में भी उसकी सैलरी इतनी ही रहेगी. ठीक है, क्योंकि उसकी सैलरी जो है एक्सीड हो गई है. सो हियर वन एडिशन नंबर विल कम, इतनी सैलरी उसकी एक्सीड हो गई है. ठीक है, तो इतनी एक्सीड हो गई तो दिस विल कम प्लस इन दिस ओनली 2, 7, 8, 9, 0. नाउ दिस टू नंबर यू विल ऐड एंड राइट हियर, डू द एडिशन एंड राइट द नंबर्स डाउन साइड. पॉज द वीडियो एंड डू द एडिशन. Then 0 plus 2, 2 will come. 9 plus 9, 18, 8 will come. 1 as a carry. Then 1 plus 8, 9. 9 plus 8, 17. I will put 7 here, 1 as a carry. 7 plus 1, 8. 8 plus 7, 15. 15, 5 here, 1 as a carry. 1 plus 6, 7, 7 plus 2, 7 plus 2, 9 and 1 here. So, salary in 2017 is this much. So, total salary we will write. Total salary how much you will write? You will write of 2016 year and 2017 year. 2000 salary, make column for this and then do the addition. Now I will write the number and do the addition. I will write the number from the last 29876. 29876, then 1. And then in 2017, 287591. 287591, and then put the sign of plus. And then here mark the line and do the addition 22488. You will do the addition by yourself. Pause the video and do the addition. So this is your answer and then you will write the answer in word also, that what was the total income in the 2 years. So this much is the total income in 2 years. So answer you will write 363674. Count the numbers from the back side and here put the rupees sign. Was his total income was Anoop's total income in 2 years okay. I hope you understood the concept of the video and then only this much in this video. This is from 1 to question number 4. Agar aapko koi bhi doubt hai, you can write in the comment box. Okay, and see you in the next video. Thank you for watching the video. If you like the video, then click on the like button, share this video with your friends and subscribe to my channel for more videos so that you can get the latest update. Thank you. See you in the next video.